سورہ فاتحہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین، الصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین سیدنا و نبینا ابی القاسم محمد و آلہ الطیبین الطاہرین المعصومین و لعنۃ اللہ علی اعدائہم اجمعین من الان الی قیام یوم الدین، اما بعد، فقد قال اللہ تعالی فی کتابہ المبین وہو اصدق القائلین وقوله الحق. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یریدون ان یطفئوا نور اللہ بافواہہم. صلوات بھیجیے محمد و آل محمد پر. مجلس کے آخر میں موقع ملے نہ ملے کیا صورتحال ہوتی ہے، کچھ دعائیں ہیں. آج پہلے ہی میں آپ سے چاہوں گا کہ آپ ان کے لیے میں دعا کروں گا، آپ آمین کہہ دیجیے گا. خاص طور پہ کچھ مریض ہیں، ہمارے خلیفہ حسن مہدی صاحب مریض ہو گئے. آپ نے دیکھا کہ کل بھی وہ یہاں تشریف نہیں رکھتے تھے، آج بھی نہیں ہیں. اس طرح حیدر مہدی صاحب کی پوتی، وہ مریض ہیں، چھوٹی سی معصوم بچی ہے. اور ہمارے ایک دوست سجاد بخاری مریض ہیں. اور کہیں بھی کسی کا کوئی مریض ہے، دعا کریں. تمام مریض بحق بیمار کربلا، ان سب کو شفائے کاملہ و عاجلہ عطا. اور دوسری دعا آپ سے یہ ہے کہ بہت سارے لوگ اپنے روزگار کے لیے ہم سے کہتے ہیں، دعا کے لیے کہتے ہیں، ان کے لیے دعا کیجیے. خاص طور پہ جو پریشان حال ہیں آج کل کے دور میں، آپ جانتے ہیں کہ بے روزگاری کتنی بڑی مصیبت ہے، کتنی بڑی بلا ہے. دعا کریں بحق چہاردہ معصومین. اور آج جن دو ہستیوں کی وفات کی شہادت کی ہم تاریخ منا رہے ہیں یہاں پہ، ان دونوں کے صدقے میں پروردگار عالم ان تمام مومنین کی معاشی مشکلات کو حل کر دے. صلوات بھیج دیجیے محمد علی محمد پر. یریدنا ان یطفئ نور اللہ بافواہہم و یاب اللہ الا ان یتم نورہ. یہ کفار چاہتے ہیں کہ پھونکے مار کے اللہ کے نور کو بجھا دے، اور اللہ انکار کر رہا ہے. و یاب اللہ، اللہ منع کرتا ہے. ابا کا مادہ نے انکار کر دیا، اللہ نے منع کر دیا اس چیز کو. اللہ کیا چاہتا ہے؟ الا ان یتم نورہ. اللہ تو یہ چاہتا ہے کہ اپنے نور کو تمام کر دے، مکمل کر دے، کامل کر دے. ولو کرے ہل کافرون، چاہے ان کفار کو کتنی ہی بات ناگوار کیوں نہ گزرے. آتے ہیں بات پر. ہر معصوم کی ایک حدیث روز آپ کے سامنے بیان کر رہے ہیں. آج نوبت کس کی؟ جناب سید الشہداء امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام. بہت ساری میں نے آپ کو یاد ہوگا پہلی مجلس میں عرض کیا تھا کہ ہر معصوم نے امام کے بارے میں، قائم کے بارے میں کچھ نہ کچھ کہا ہے. یعنی اتنی ہماری یہاں مستند یہ تواتر کے ساتھ یہ روایتیں، یہ حدیثیں ہیں کہ ان میں کسی قسم کے شک کی کوئی گنجائش ہے ہی نہیں، سینکڑوں تک پہنچتی. یعنی 400 کے لگ بھگ روایات ہیں ہماری یہاں، اور 200 کے قریب، اتنی تحریفات کے باوجود 200 کے قریب روایات ہیں ہمارے برادران اہل سنت کی یہاں. اب آپ سوچیے کہ کتنی، یعنی یہ کتنا اس میں تسلسل ہے، کتنا تواتر ہے ان روایات میں جو امام زمانہ جل اللہ تعالیٰ فرجہ شریف سے متعلق ہیں. روایات کے زمانے کے تغیرات کے باوجود، ظلم و ستم کے باوجود، ان روایات کو کوئی روک نہیں سکا. 200 کے قریب وہاں صرف ولادت کے بارے میں، آپ کی ولادت کے بارے میں جو ہمارے برادران اہل سنت کی روایات ہیں ان کی تعداد ہے 90 کے قریب. 90 روایات وہاں ملتی ہیں. لہذا کبھی اگر ایسا ہوا تو انشاءاللہ وہ حوالے دیتے چلے جائیں گے، آپ کو بتاتے چلے جائیں گے کہاں کہاں کس نے، سب نے، سیاہ ستہ سے لے کے جتنی بھی کتابیں، ہر جگہ مہدی دورہ کا ہر ایک نے ذکر کیا ہے. صلوات بھیجیے محمد و آل محمد پر. لہذا مظلوم کربلا جناب سید الشہداء ارشاد فرماتے ہیں کہ جب ہمارا قائم آئے گا تمام انبیاء کی صفات لے کر آئے گا، اس کے پاس حسن یوسف بھی ہوگا اور اس کے پاس ہیبت موسیٰ بھی ہوگی، اور پروردگار عالم اس کے معاملات کو ایک رات میں صحیح کر دے گا. کیا مطلب ہے اسے ایک رات میں صحیح کر دینے کا؟ سمجھتے ہیں آپ؟
यानी ये जो हम परेशान हैं ना, पता नहीं क्या होगा, कैसे ठीक होगा, कितना अरसा लगेगा, कितने दिन लगेगा, नहीं, जब जब खुदा चाहेगा तो आप जाते ना कि इन अल्लाह अला कुल्ले शैइन कदीर। आप इससे अंदाज़ा लगा लीजिए कि बाज़ औक़ात ये शैतानी ताकतें कितने कैलकुलेशन के साथ अपने काम करती हैं, लेकिन परवरदिगार निशानियां दिखा देता है ना कि इन्हीं ने कुछ चाहा तो हो कुछ गया। चाहते कुछ है ना, बड़े कैलकुलेट करते हैं कुछ मुल्कों के लिए कि इनको यूं करेंगे, यूं अटैक करेंगे, ऐसा होगा, 3 दिन में ख़त्म, 4 दिन में ख़त्म, 5 दिन में ख़त्म कर देंगे, 6 दिन में ख़त्म कर देंगे, लेकिन सारा इनका हिसाब किताब मिस कैलकुलेट हो जाता है, सब गड़बड़ हो जाती है, सब उल्टा हो जाता है। तो ये परवरदिगार निशानियाँ दिखा रहा है। तो जनाब सैयद शुहदा फरमा रहे कि घबराना मत, जब वो ज़हूर करेगा तो परवरदिगार आलम उसके लिए तमाम मामलात को एक रात में सीधा कर देगा, यानी तमाम चीज़ें जो उल्टी चल रही होंगी सब सीधी चलना शुरू हो जाएंगी उसके इशारे पर। तो ये भी एक तसल्ली दी, ये भी एक बशारत दी कि घबराना मत, क्यों, इन्नल्लाह अला कुल्ले शैइन कदीर, वो हर शय पर कादिर है, वो हर शय पर कुदरत रखता है, और उसी के ज़रिए से तो अपनी कुदरत का इजहार करेगा परवरदिगार, बताएगा कि मैं हर शय पर कादिर हूँ। लिहाजा जनाब सैयद शुहदा फरमाते हैं कि तमाम मामलात एक रात में परवरदिगार हमारे कायम गलिए सीधे कर देगा। सलावत भेजिए मोहम्मद आले मोहम्मद पर। मैंने समझा दिया ना आपको कि जैसे बाज़ औक़ात क्या होता है, सबका सब मामला कोई सोचते कुछ है, हो कुछ जाता है, तो 2-3 जगह तो हो गया ना, ऐसे ही हो गया ना उनके साथ 2-3 जगह कि सोचा कुछ उन्हीं ने हुआ, कुछ आइंदा भी इत्मीनान रखिए, वो जितनी भी साजिशें करना चाहते हैं कर लें, जो करना चाहते हैं कर लें, जो अलामात हैं वो तो पूरी होंगी, जब अलामात पूरी होंगी तो फिर अल्लाह का वादा भी पूरा होगा कि तुम इत्मीनान रखो, हमने जो वादा किया है तुमसे पूरेंगे। इनकी जितनी भी साजिशें हैं इनकी हैसियत या मकड़ी के जाले की तरह है, तारे अनकबूत है, और या फिर फूके हैं सिर्फ, ये जितना चाहते हैं साजिशें कर ले हम एक रात में, क्यों, इन्हीं ने अपनी ताकत बनाई है, और वो परवरदिगार आलम उन तारी ताकतों का खालिक है, जिस धात से इन्हीं ने हथियार बनाए हैं वो धात भी तो किसी ने नाजिल की है, जिस धात से इन्हीं ने हथियार बनाए वो धात मखलूक है कि नहीं, वो जमादात मखलूक है कि नहीं, वो नबातात मखलूक है कि नहीं, वो हैवानात मखलूक है कि नहीं, हैं तो मखलूक, तो जिसकी मखलूक है वो उसकी इताअत करेंगे कि नहीं करेंगे, तो क्या घबरा क्यों रहे हो, अरे ये कुछ भी बना लें, जिसके जिसने खल्क किया है इन तमाम अशिया को ये उसकी मखलूकात हैं, उसके बगैर नहीं, बल्कि यूं कह दूं कि वो नब्ज़ जानता है कि कायनात की किस नब्ज़ पे कहाँ हाथ रखा जाएगा, बल्कि मैं वहाँ क्यों जाऊँ, ये तो मेरा मौला भी जानता है कि कहाँ किस नब्ज़ पे कब हाथ रखा जाए तो सूरज पलटता है, किस नब्ज़ पे हाथ रखा जाए तो पानी के चश्मे उबलते हैं। पूरे मदीने में चश्मे खोद दिए लोगों ने, कुएं खोद दिए, कुछ ना निकला, लेकिन मौला के खोदे हुए कुएं अब यार अली आज तक मीठा पानी दे रहे हैं, क्यों, इसलिए कि उसके हाथ में है नब्ज़े कायनात, उसके हाथ में है ना। तो ये बता कितनी बार बताया परवरदिगार ने, ये अलामात दिखा के कि घबराते क्यों हो, यकीन रखो, ये यकीन रखो उस पर कि वो आएगा, जरूर आएगा, और तुम सबको नजात दिलाने के लिए आएगा, लिहाजा तैयारी करो। जहां मैंने कल बात को खत्म किया था वहीं से अब अलामात शुरू करना चाहता हूं कि अलाजल जल्दी करो, जल्दी करो, सिर्फ उसके लिए नहीं है अलाजल कि जल्दी आ जा, हम उल्टा समझते हैं, हम ये समझते हैं अलाजल का मतलब उसे पुकारना कि जल्दी आ जा, नहीं, तुम भी जल्दी करो, अपनी भी तो तैयारी करो। इमाम फरमाते हैं छठे इमाम के, चाहे एक तीर के बराबर तैयारी करो, लेकिन एक तीर संभाल के रखो कि इससे मैं अपने मौला की नुसरत करूंगा, इतनी तैयारी, इस हद तक बता रहे हैं हर इमाम, कैसे तैयार रहो, पावर रखा कि ना मालूम कब आवाज दे दी जाए तो कोई दुनियावी ख्वाहिश आड़े ना आ जाए, पैरों की जंजीर ना बन जाए, मेरे बच्चे, मेरी आल औलाद, मेरा माल, मेरी बिल्डिंगें, मेरा कारोबार, मेरी ज़मीनें छोड़ना आसान है, सोच लीजिए, इसलिए तो मैं सोचने का मौका दे रहा हूँ कि कौन सी चीज़ें मुश्किलात पैदा करती हैं, ये इतनी मेहनत से दुनिया कमाई यहाँ तक पहुँचा, जब यहाँ तक आ जाएंगे लड़ते हुए तो मैं भी लश्कर में शामिल हो जाऊँगा, यही है ना, क्या आ जाएंगे तो मैं भी चला जाऊँगा, जब आ जाएंगे मैं कहाँ जाऊँ, कौन संभालेगा ऑफिस, कौन संभालेगा दफ्तर, कौन संभालेगा बच्चों को,
कौन संभालेगा कारोबार को, कौन संभालेगा जमीनों को? तो इतना आसान थोड़ी कह देना अलाजल, अलाजल उसके लिए नहीं है, अलाजल अपने लिए भी है। जहां उसके लिए अपने लिए भी तैयारी करो, जल्दी करो, ऐसा ना हो वक्त गुजर जाए और तुम्हें पता ही नहीं चले कि तैयारी का जमाना भी गुजर चुका, जो तैयारी करनी थी उस जमाने से भी गुजर गए। लिहाजा अलाजल, अलाजल इमाम फरमाते हैं बेशताबी जल्दी करो, जल्दी करो, और उसके आने से पहले अपने आप को तैयार कर लो, आमादा कर लो कि तुम्हें उसकी नुसरत करनी है। वजह बता चुका अब नासरान की सी बात जब बताऊंगा, जब बात आएगी अभी अलामात पे कि दीवार काबा कूफा, कल तक मैंने जो अलामात बताई वो कौन सी हैं? पैगंबर के बाद शुरू हो गई, आ गई, जो होना शुरू हो गई पैगंबर के बाद, अब कब तक है नहीं मालूम सिलसिला। अब ये अलामात कौन सी जो अब आज से शुरू करूँगा? ये अलामात वो हैं कि जो करीबी ज़माना, करीबी ज़माना ये भी नहीं मालूम कितना, 100 साल, 200 साल, 300 साल, लेकिन इन अलामात का मतलब ये हो गया अब ज़हूर करीब है, अब ज़हूर करीब है। और उनमें से बाज़ अलामात ऐसी हैं जो बिल्कुल ज़ाहिर हो चुकी, इनमें कोई फासला भी नहीं है। मुमकिन है कुछ ज़ाहिर हो गई अभी, कुछ 100 साल लगें, कुछ को 200 साल लगें, कुछ नहीं पता, वक्त का तायुन नहीं कर सकते। तो वो अलामात कौन सी हैं जो करीबी ज़माना है, 100 हो 200 साल हो 300 साल हो, लेकिन बज़ाहिर आधी से ज़्यादा वो भी पूरी होती नज़र आ रही हैं। पहली जहाँ से शुरू किए शेख मुफीद ने अपनी किताब अल इरशाद में, किताब गैबत में, किताब गैबत में फरमाते हैं कि मस्जिद कूफा की दीवार वीरान कर दी जाएगी, ढा दी जाएगी। कई बार हमला हो चुका है मगर दीवार अभी तक ढाई नहीं गई है, दीवार सलामत है। कूफे की पुष्ट पे एक सैयद 70 साले अफराद के साथ शहीद कर डाला जाएगा बेदर्दी के साथ। नहीं मालूम कि इस साने में ऐसा वाकया हो चुका कि नहीं हो चुका। तीसरी अलामत, क्योंकि नहीं मालूम हो सकता है, तीसरी अलामत जिसमें धोखा खाया था मोमिनीन ने एक बार तारीख में, इसलिए बताना ज़रूरी है कि अलामत सिर्फ सियाह झंडे देख के नहीं पीछे दौड़ पड़ना, पहले देख लेना कि सियाह परचम बरदार हक वाले हैं या बातिल वाले हैं। कभी कभी बातिल भी परचम उठा के आ जाता है धोखा देने के लिए, ज़रूरी तो नहीं कि हमेशा अहले हक के हाथ में परचम हो, कभी बातिल भी तो उठा सकता है आपको बेवकूफ़ बनाने के लिए परचम को। लिहाजा बताया कि सियाह परचम, खुरासान से सियाह परचमों का लश्कर बरामद होगा और कूफे तक फैल जाएगा। धोखा खाया मोमिनी ने, कब धोखा खाया? अबू मुस्लिम खुरासानी, क्योंकि अलामत तो सुनी हुई थी कि ये अलामत है मगर जमाना है छठे इमाम का। लिहाजा जैसी सियाह परचमों का, उसको मालूम था कि सियाह परचम लेके बुलंद हो जाऊंगा, यहां से खड़ा हो जाऊंगा, ये सारे शिया मेरे पीछे चल पड़ेंगे। और नारा भी लगाया था अहले बैत के खून के इंतकाम का कि तख्त दिलाना चाहता हूं अहले बैत को, बनी हाशिम को, जबकि बनी हाशिम से उसकी मुराद क्या थी? बनी अब्बास, कि बनी हाशिम को दिलाना चाहता हूं। सियाह परचम बुलंद हुए, पूरी कौम पीछे दौड़ पड़ी कि हाँ ये अलामत आ गई। खुरासान से सियाह परचम बुलंद हो गए, कूफे तक फैल गए, कूफे तक उसका लश्कर गया था, कितने लोग चले गए। लेकिन इतना तो सोचो, अरे ये भी तो कहा था कि कायम बारवा है, अभी छठे का दौर है, बारवा कहां से आएगा? लेकिन लोगों ने कहा बस ये अलामत, ये निशानी सामने आ गई। और खुरासानी भी, और दूसरा इश्तिबा कहां किया कि अबू मुस्लिम खुरासानी नहीं था, कितनी बार अर्ज कर चुका हूं। और वो मुल्ला भी बेचारा यही चीखता रहता है कि ईरानी थे, ईरानी थे, देखो इन्हें बनू मैया की हुकूमत खत्म कर दी। उस बेचारे को, बदबख्त को यह भी नहीं पता कि अबू मुस्लिम खुरासानी खुरासानी नहीं था, वो कूफी था, वो अरब था, क्योंकि रहा था खुरासान में अब्बासियों का दाई बनकर, यानी दावत देने वाला बनकर रहा था, इसलिए अबू मुस्लिम खुरासानी। जैसे तुम मक्की बन जाते हो, जैसे तुम मदनी बन जाते हो, जैसे हमारे यहाँ कुम्मी बन जाते हैं, जैसे हमारे यहाँ मशहदी बन जाते हैं, जैसे हमारे यहाँ नजफी बन जाते हैं, तो नजफ का रहने वाला तो नहीं है ना भाई, कुम का रहने वाला तो नहीं है भाई, तो इतनी तहकीक तो क्या करो इल्ज़ाम लगाने से पहले कि अबू मुस्लिम खुरासानी था भी कि नहीं था। अरे क्योंकि वहाँ उसने दावत दी बनू अब्बास के लिए, तो वह अबू मुस्लिम खुरासानी हुआ। तो दोनों चीज़ें गलत थीं, एक तो छठे इमाम का दौर है लिहाजा सियाह परचम का लश्कर ये वो नहीं है, दूसरी बात कि जो आ रहा है वो खुरासानी है कहाँ? वो खुरासानी है ही नहीं। लिहाजा खुरासानियों का लश्कर जिसकी क़यादत खुरासानी सैयद करेगा। लिहाजा इन अलामात को याद रखना कि सियाह परचमों का लश्कर कहीं से भी हो, अभी इस्लामाबाद में सियाह परचम लेके आ गए,
नहीं आए? अरे परसों की तो बात है, आए थे कि नहीं आए थे? सारे सियाह परचम लेके, सब दाढ़ियों वाले भी आ गए सियाह परचम लेके, सब बिदत बिदत धरी रह गई, सब खत्म हो गया, क्योंकि अपना मतलब था सियाह परचम लेके आ गए। तो मैंने क्या कहा कि अहले बातिल भी ये निशानियां इस्तेमाल करेंगे। क्यों? इन निशानियों का कमाल ही ये है कि इनके बगैर कोई दावत दे ही नहीं सकता। ये हकानियत। सलावत भेजिए मोहम्मद आले मोहम्मद पर। तो अभी आपने देखा ना, तो हर सियाह परचम को देख के धोखा थोड़ी खाना है। उठाने वाले को तो देखो कि कौन उठा रहा है, किस मकसद के लिए उठा रहा है। कभी भी जालिम इमाम का मुमीद और माविन हो ही नहीं सकता, मददगार हो नहीं सकता। पूरी तारीख उठा के पढ़ लीजिए, जालिम इमाम की मदद नहीं कर सकता। जब तक जुल्म नहीं किया हुर ने, इम्कान था आ गया इधर। अगर खुदा ना करे जंग में शरीक हो जाता, किसी के खून से हाथ रंगीन कर लेता, हिदायत का दरवाजा बंद हो जाता। इसलिए हुसैन ने एक दिन के लिए जंग को टाला कि हुर को बचाना है, बचाना है हुर को। टाल दिया कि अभी जंग ना शुरू हो, क्योंकि आना चाहता है हुर, आने वाला है मेरे लश्कर में, लिहाजा रोक दिया। तो कभी भी जालिमों के हाथों में सियाह परचम देखो, अलम देखो, तो धोखा मत खाना। कैरेक्टर को देखना, कैरेक्टर को, कि कैरेक्टर कैसा है। अलम को मत देखना, किरदार को देखना। अगर किरदार वैसा है, अच्छा है, इमाम का पसंदीदा है, तो उस अलम के पीछे जाना है। और अगर किरदार ही इमाम की तालीमात का मुखालिफ हो तो जी, किरदार ही उल्टा हो, बरक्स हो, किरदार कुछ कहता हो, हालात कुछ कहते हो। अभी आज की तकरीर में दो चार अलामतें ऐसी आ जाएंगी कि मुझे बड़े मुश्किल मरहले से गुजरना पड़ेगा। लेकिन चलिए, खैर, बात को इसी तरह आगे बढ़ाते चले जाएंगे। सियाह परचम खुरासान से बरामद होंगे, कूफे तक ये लश्कर फैल जाएगा और सबको हक की तरफ बुलाता होगा। और इसकी सच्चाई की पहचान ये होगी कि जब कूफे में ये तसल्लुत हासिल कर लेगा, इमाम मक्के से चलेंगे, जब यहाँ मिलेगा तो सबसे पहले सरेंडर करेगा और इमाम के लश्कर में ये पूरा खुरासान लश्कर शामिल हो जाएगा। निशानियां देख के वो सैयद निशानियां पूछेगा हुज्जत तमाम करने के लिए। जानता है कि वक्त का इमाम है, लेकिन पूछेगा अपने लश्कर की तसल्ली के लिए हर चीज पूछेगा। मूसा का असा भी तलब करेगा, सुलेमान की अंगूठी भी तलब करेगा कि दिखाइए, रसूल की सवारी भी पूछेगा कि दिखाइए, मौला अली की जुल्फ़िकार भी दिखाइए। और इमाम मुस्कुरा मुस्कुरा के हर निशानी दिखाता चला जाएगा। लेकिन अजीजों, ऐसे नहीं जाऊंगा आगे, आपको भी तो मुझे साथ लेकर चलना है। आप बताइए कि इमाम से निशानियां तलब करने वाला कितने गुस्से की बात है, ये कितनी नाफरमानी की बात है कि इमाम से पूछ रहा है। हम जो कहूँगे तो खुद ही लड़ जाएंगे उससे कि तेरी जरूरत कैसी हुई। लेकिन नहीं, ये वो सुन्नत इब्राहिमी है जिसको जिंदा रखा है रसूलों ने, इमामों ने, कि नहीं पहले तहकीक करो। ये हक है तुम्हारा, पैदाइशी हक है, ना अल्लाह ने छीना, ना रसूल ने छीना, ना इमाम ने छीना। जब इब्राहिम हुज्जत कर रहे हैं अल्लाह से कि कैसे जिंदा करेगा मुझे दिखा। आप देखिए, कुरान सामने है आपके, कुरान की तालीमात सामने, क्यों घबराते हो भाई? तहकीक करके ईमान लाऊंगा ना, क्या फर्क पड़ता है? जब तक यकीन कामिल ना हो जाए, ताकि दूसरों को भी यकीन दिला सकूं, कोई हरज नहीं, कोई गुनाह नहीं, पूछो। वरना मौला कहता क्योंकि मुझसे पूछो। अगर पूछने पे पाबंदी होती, तहकीक पे पाबंदी होती, तो मौला ये क्यों कहते मुझसे पूछो, कबल इसके के मुझे खोदो, जितना पूछना है पूछो, एक एक वाकये को तुम्हें बताऊंगा, जो होने वाला है सब तुम्हें खबर दूंगा। तो कोई पाबंदी तो नहीं, लिहाजा उस रविश को आखिरी इमाम तक जारी करेगा। नहीं, अपनी तसल्ली करो। क्यों? ताकि सबकी तसल्ली हो जाए कि मैं ही हूं जिसका इंतजार कर रहे थे तुम। कोई धोखा ना दे, कोई तुम्हें धोखे से कहीं और खींच के ना ले जाए। इसलिए तहकीक जरूरी है। निशानियां दिखाएंगे सबको कि ये निशानियां हैं। क्यों? उससे पहले 60 झूठे
उससे पहले 60 झूठे जा चुके हैं, लिहाजा इसलिए तहकीक जो है वो जरूरी हो जाएगी, तहकीक होगी। मिस्र में लोग अपने हाकिम को कत्ल कर देंगे। अभी तक मिस्र में इस जोर में एक ही हाकिम कत्ल हुआ है, और वो है अनवरुस सादात, जिसे खालिद इस्लाम बोली ने कत्ल किया, गालिबन 84 या 85 का वाक़या जब उसको कत्ल किया। अब नहीं मालूम कि आगे किस तरह इशारा होगा, कितने साल की बात है, लेकिन ये एक निशानी है कि मिस्र में लोग, मिस्र के लोग अपने हाकिम को कत्ल कर देंगे। मिस्र में एक मगरबी जाहिर होगा और शामात पे कब्जा कर लेगा। शामात यानी शाम, लुबनान, अर्दन, इसराइल, फलस्तीन, बहरेन तक, ये शामात कहलाते थे। ये पूरे सरजमीन कहलाती थी शामात उस जमाने में, यानी इतने सारे शाम की जमा है शामात, इन सबको शामात कहा जाता था। मगरबी जाहिर होगा मिस्र से और तमाम शामात को अपने कब्जे में कर लेगा। अब ये मगरबी से क्या मुराद है, शामात से क्या मुराद है? क्या इसराइल का तसल्लुत है मगर वो मिस्र से नहीं आया? क्या मतलब है इसका? क्या मिस्र में कोई यूरोपियन आ जाएगा जो मिस्र समय सब पे कब्जा करेगा? आ सकता है ना मगरबी लश्कर, कोई मगरबी लश्कर आ जाए और सब पे कब्जा कर ले, जैसे आज भी गैर एलानिया कब्जा तो कुछ का है ना, कुछ ताकतों का गैर एलानिया कब्जा है, अपनी फौजें उतारी हुई हैं सब ने, और एक दिन आएगा कि ये हमला करने चलेंगे खाने काबा की तरफ। बस ये एक और अलामत होगी, सुन लीजिए, कि जब ये मक्के के करीब पहुंचेंगे, मदीने और मक्के के दरमियान बैदा के मकाम पर, तो ये सबसे बड़ी अलामत होगी कि मुसलमान डर के भाग चुके होंगे, लड़ने की ताकत नहीं होगी। परवरदिगार अब्रहा के लश्कर की तरह बैदा की जमीन को धस जाएगी, सरजमीन बैदा वो पूरा लश्कर दफन हो जाएगा। ये अलामत होगी कि अब आने वाला है, वो जिसे आना है, जो परते गैबत में है, बस वो आया चाहता है। ये वो अलामत के जमीन धसेगी और कुफर के लश्कर उसमें दफन हो जाएंगे। लिहाजा अब कौन मगरबी है? आया मगरब से मुराद मराकश है, क्योंकि मराकश को मगरब कहा जाता था उस जमाने में, मराकश ही होगा कोई। और कुछ अफराद ऐसे हैं कि जिनका शजरे नसब जाके मिलता है शुमाली अफ्रीका से, मिस्र में कुछ ऐसे लोग हैं, तो आया वो मगरबी मुराद है? तो ये मौजूदा और इसके बाद आने वाले मुमकिन है कोई हो, ये मगरब या वो मगरब मुराद है नहीं मालूम, मगर अलामत है कि मगरबी आएगा, काबिज हो जाएगा इन सब पे, मिस्र की सल्तनत पे। अरब अपने हुक्मरानों से बगावत करेंगे, कितना बड़ा मौजूदा होगा, कितना बड़ा मौजूदा होगा। कोई आसार नजर आ रहे हैं आपको इनके कि अपने हुक्मरानों से बगावत करें? कोई आसार है नहीं, लेकिन अलामत है, अभी तक नहीं आई, लेकिन अलामत है कि अरब अपने हुक्मरानों से बगावत करेंगे और अपने शहरों पर काबिज हो जाएंगे, अजम के तसल्लुस से आजादी हासिल कर लेंगे। अब अजम से मुराद क्या है? तुर्क भी अजम है, तो उनसे तो आजादी ले चुके 1917 में, तुर्कों को तो बेदखल कर दिया, लेकिन वो आज़ादी तो नहीं मिली, क्योंकि तुर्कों को जो निकाला है वो अजम जो निकला है, तो दूसरा अजम तो साथ आया है लारेंस ऑफ अरबिया की सूरत में, तो अजम से आज़ादी तो नहीं हुई। तो इसका मतलब अभी ये तलामत भी पूरी नहीं हुई, अजम से भी तसल्लुत इनको हासिल नहीं हुआ, अजम से आज़ादी, अजम के तसल्लुत से आज़ादी इन्हें हासिल नहीं हुई, बल्कि अजम का तसल्लुत इनके ऊपर है। तो यार भी एक निशानी जो भी नहीं आई, अब सोच लीजिए आप कि इनके आमादा होने में कितनी देर लगेगी कि अपने हुक्मरानों से आज़ादी हासिल करें और फिर अजम से, अजम के तसल्लुस से आज़ादी हासिल करें, ये अलामत। और फिर इराक की अलामत बताते शेख मुफीद अल इरशाद में कि इराक तबाह बर्बाद हो जाएगा, बगदाद में मौत राज करेगी, हर तरफ मौत का रक्स होगा, बगदाद में खौफ और हिरास फैल जाएगा, हर शख्स खौफ की जिंदगी बसर करेगा, ये आलम हो जाएगा, एक जलजला आएगा, बगदाद का 70% हिस्सा तबाह हो जाएगा, यानी 3/4 बगदाद तबाह हो जाएगा, हर तरफ मौत की हुक्मरानी। जलजला नहीं आया है मगर मौत की हुक्मरानी मौजूद है। सियाह आंधी अलामत है बगदाद में चलना, अभी तक नहीं चली है,
कब चलेगी? अव्वले रोज, यानी सुबह का आगाज होगा और ऐसी सियाह आंधी सारा दिन चलेगी कि किसी को कुछ नजर नहीं आएगा, तारीख हो जाएगा पूरा माहौल। अभी बगदाद में ये अलामत नहीं आई, बाकी अलामत आ गई। अब आइए, इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम इन्हीं इन बच्चों की भी हौसला अफजाई के लिए एक सलावत भेज दीजिए मोहम्मद वाले मोहम्मद। आप ये देखिए, इससे मुझे ये पता चल गया कि छोटे छोटे बच्चों की बस समझ में आ रहा है। एक बार और सलावत भेज दीजिए मोहम्मद वाले मोहम्मद। मैं भी यही चाहता हूं कि उन बच्चों को समझ में आ जाए, उन्हीं बच्चों को समझाने की कोशिश भी कर रहा हूं इंशाल्लाह। तो अब आइए, इमाम फरमाते हैं कि जब ये देखो, 100 से ज्यादा अलामतें छठे इमाम ने बताई हैं, 100 से ज्यादा अलामत बताई हैं छठे इमाम ने, 105 के करीब अलामत हैं जो छठे इमाम ने नकल की। जब ये देखो कि कुरान की तालीमात मतरूक हो जाए और हवस को इबादत का लिबादा पहनाकर मुआशरे में राइज कर दिया जाए, हवाओ हवस की बिदात मुआशरे में राइज कर दी जाए, जब ये देखो तो बस समझ लो कि हमारा आखिर आने वाला है। अभी पहली बता रहा हूँ, बताता चला जाऊँगा। यानी क्या मतलब है कि कुरान जो कहेगा उस पर नहीं चलना है, कुरान जो कहेगा उसकी नहीं माननी, जो मेरी मर्जी कहेगी, जो मेरा दिल चाह रहा है वो दीन है। हवा हवस को दीन का लिबादा पहनाकर नई बिदात राइज होना शुरू हो जाएंगी। जितने भी मकातिब हैं, आपको अलग कर देता हूं ताकि आपको बुरा ना लगे, जितने भी मकातिब हैं क्या करेंगे, कुरान ये नहीं देखेंगे कि कुरान क्या कह रहा है, कुरान की तालीम मतरूक तर्क कर दी जाएगी, अपनी हवाए नफसानी को कहेंगे कि ये दीन है, जो मेरा दिल चाहता है वो दीन है, मेरा दिल ये चाह रहा है ये करो दीन है, मेरा दिल वो चाह रहा है वो करो वो दीन है। इतनी इतनी सी बात दीन है कि अगर मैंने एक तारीख मुकर्रर की आप सब के लिए, जब इतनी सारी बातें बुरी लग रही हैं एक और बात बुरी लग जाए मेरी, कोई बतना नहीं है। एक तारीख मुअय्यन की है मैंने, मसलन यकुम रबीउल अव्वल को मजलिस की थी मेरे परदादा ने, मेरे दादा ने भी नहीं बदली वो तारीख, मजलिस है इमाम हुसैन की, किसी की शहादत की तारीख नहीं है, मजलिस है इमाम हुसैन की। यकुम रबीउल अव्वल तब्दील नहीं हो सकती चाहे दुनिया तब्दील हो जाए। मौलाना ये तो हो नहीं सकता क्योंकि गुज़िश्ता 70 साल से यकुम रबीउल अव्वल को मजलिस हो रही। अच्छा भाई, दो हो जाए तो कोई हरज नहीं, दो तो नहीं हो सकती, क्यों? अब्बा ने यकुम को की थी। अच्छा भाई 29 कर ले, नहीं नहीं, पर दादा से यही चल रही, दादा से यही चल रही, आगे नस्लों में भी यही जाएगी। तो अब क्या हुआ, आपने इतनी सी बात को क्या बना लिया, नहीं मेयार हक को बातिल बना लिया कि खुदा ना करे अगर मैंने तारीख बदल दी तो मेरा बाप दादा परदादा सब मुझसे नाराज हो जाए। एक मिसाल दी है मैंने छोटी सी, कभी सोच लीजिएगा कि बाबा एक दूसरे के प्रोग्रामों को अच्छा बनाने के लिए, बेहतर तरीके से करने के लिए कभी आगे पीछे हो जाए तो कोई फर्क पड़ जाता है? अपनी मर्जी से तो आप 150 ताबूत उठा लें, मैं तारीख बदलने को कहूँ तो नहीं, मैं कह दूँ या कोई भी कहता नहीं ये तो नहीं हो सकता है, तो परदादे से चला आ रहा है ये कैसे बदल जाएगी तारीख, ये कोई तरीका होता है नहीं। अपनी मर्जी से आप चेहलुम 6 दिन मना लीजिए, अपनी मर्जी से आप कोई भी तारीख कितने दिन मना लीजिए, अपनी मर्जी से किसी का ताबूत किसी भी तारीख को उठा लीजिए, नहीं उठाते? अपनी मर्जी से सुलझना किसी भी दिन उठा लीजिए, मना नहीं कर रहा मैं ये थोड़ी कह रहा हूँ नहीं उठाइए, मगर मैं ये कह रहा हूँ कि भैया क्या अपनी मर्जी से जो चाहो कर लो, को आयात इलाही आ गई, क्या इन तारीखों को बदला नहीं जा सकता? क्यों? यानी अपनी मर्जी को बस ये दीन है इसको नहीं बदलना है? नहीं बाबा, दीन नहीं है, आप बदल सकते हो, आप तारीख बदल सकते हो, आप आगे पीछे कर सकते हो, आप वक्त भी बदल सकते हो, सुबह का शाम को, शाम को सुबह कर सकते हो, हरज हो जाएगा, कोई हरज हो जाएगा? सोयुम चेलुम की मजलिस हमारे यहां ज्यादा होता है, मुझे आपका नहीं मालूम, मगरिब के बाद नहीं हो सकती, मगरिब से पहले खत्म करनी है मजलिस। क्यों खत्म करनी है? नहीं नहीं, फातिहा नहीं होता मगरिब के बाद, फातिहा? अच्छा भाई फातिहा पहले कर लो, मगरिब से पहले कर लो, मजलिस बाद में कर लो, नहीं वो भी नहीं हो सकता। क्यों भाई, क्यों नहीं हो सकता? नहीं, ये मना किया है, वो जो हमारी तौजीहुन निसा है, औरतों की जो तौजीहुल मसाइल है उसमें मना है,
शरीयतुन निसा जो है उसमें घर के अंदर गए, पहले मुझसे तो हाँ हाँ कर दी, ठीक है, फिर घर के अंदर से कहने नहीं वो नहीं हो सकता, क्यों? कहने अरे गजब हो जाएगा, घर वालों ने डरा दिया, ये क्या गजब कर रहे हो, दूसरी मैयत हो जाएगी अगर मगरिब के बाद स्वयं हो गया तो, वो भी पीर का दिन, पीर को तो हो ही नहीं सकती, पीर को मलकुल मौत ताक में बैठा है, किसके यहाँ स्वयं हुआ है, दोबारा इसका पकड़ो, फिर वक्त बदल गया बात के, बात हंसी हंसी में है लेकिन हकीकत है कि नहीं बताइए, है ना, क्या बना लिया बाबा, अपनी मर्जी को बना रहे हो, शरीयत कह रही, कुरान तो नहीं कह रहा है, शरीयत तो नहीं कह रही, कोई इमाम कह रहा है नहीं कह रहा, कोई रसूल कह रहा है नहीं कह रहा, तो ये मैं कह रही पीर को नहीं होगी तो मंगल को नहीं होगा तो बुध को पता नहीं क्या नहीं होता और उसको क्या नहीं होता, क्या मतलब है, क्या मतलब है इसका, तारीखें हैं, 10 मुहर्रम पीर को भी आ सकती है, 10 मुहर्रम मंगल को भी आती है, 10 मुहर्रम आज 28 अवर इतवार को आ गई, अगले साल मंगल को आ सकती है, इमाम ताहरीन की शहादतों की तारीखें किस किस दिन नहीं पढ़ती, पढ़ती हैं कि नहीं पढ़ती, क्योंकि चांद का सिस्टम में बदलता चला जाता है, तो अपनी मर्जियों को दीन का दर्जा ना दे दीजिए आप, कि भाई ये इसके अलावा हट गए तो मसलन पता नहीं क्या हो गया, ऐसा नहीं करो बाबा, जो उन चीज़ों में आपको इजाज़त दी है शरीयत ने, इख्तियारात दिए, अपना वो इख्तियार तो इस्तेमाल कर सकते हैं ना आप, कि वो भी नहीं कर सकते, इसको कहा गया कि अपनी मर्जी को बना देंगे दीन, कि ये मेरी मर्जी है लिहाजा दीन है, मेरे घर वालों की मर्जी है लिहाजा दीन है, इसमें तब्दीली नहीं हो सकती, आप तब्दील हो सकते हैं तो हो जाइए, सलावत भेजिए मोहम्मद आले मोहम्मद पर, कुरान की तालीमात मतरूक कर दी जाएंगी, जब ये देखो कि अहले हक पर अहले बातिल सबकत कर रहे हैं, अहले हक पीछे रह गए, अहले बातिल आगे निकल जाए हर मैदान में, उस वक्त अहले हक आगे जा रहे थे इल्म के मैदान में, केमिस्ट्री के मैदान में, फिजिक्स के मैदान में, मैथमेटिक के मैदान में, अलजबरा के मैदान में, अर्जियात में, फलकियात में, तमाम उलूम में अहले हक जा रहे थे ना आगे, उसके बाद क्या हुआ, अहले बातिल ने हमसे सब छीन लिया, वो आगे निकल गए, हम बग्गियों पर घूमते रहे, उन्हीं ने मोटर इंजन बना लिया, ऐसे ही हुआ ना, 18वीं सदी के आखिर में वहाँ इनकलाब आ गया, वहाँ साइंसी तरक्की हो रही है, वहाँ मोटर इंजन बन गया, वहाँ रेलवे लाइनें डलना शुरू हो गई, हमारे बादशाह सलामत भी बग्गी पे बैठ के जा रहे थे, हम उनके पीछे पीछे अशार पढ़ते चले जाते थे उनकी महफिलों में, गाने बजाना, रक्स व सुरूद, क्या हुआ, सब लेके बैठ गई, इतनी बड़ी सल्तनतें क्या हुई, इतनी इतनी बड़ी सल्तनतें छोटे छोटे से इलाकों में तब्दील होकर 57 छोटे छोटे ममालिक में दुनिया के नक्शे पर आ गई, सलावत भेजिए मोहम्मद आले मोहम्मद पर, जब ये देखो कि अहले खामोश हैं, इसलिए खामोश है कि कोई उनकी बात मानने को तैयार ही नहीं है, सुनने को तैयार नहीं, अपनी मर्जी के खिलाफ सुनने को तैयार नहीं, बात तो छोड़े एक लफ्ज सुनने को तैयार नहीं, एक जुमला सुनने को तैयार नहीं, पूरी तकरीर तो छोड़े अपनी मर्जी के खिलाफ एक जुमला, ये कहा कैसे, ये जुर्रत कैसे हुई ये बात करने की, तो अहलिया खामोश हो जाएंगे, क्यों खामोश हो जाएंगे, क्योंकि उनकी बात सुनने वाला कोई नहीं रहेगा, उनकी बात कोई मानेगा ही नहीं, लिहाजा समझ लेना, जब ये देखो कि ये हो रहा है तो समझ लेना कि वक्त करीब आ गया, जब ये देखो कि झूठे और खुशामदी लोगों की बहुतात हो गई कसरत से, खुशामदी लोग देखते रहते हैं ना आप, जिनको आप लोटे कहते हैं, सुबह से शाम इधर इधर हुकूमत हुई, सारा गोल उधर गया, उधर हुई गोल उधर गया, अभी आप देखिएगा, अभी फिर कुछ तब्दीली होने वाली तो आप देखिएगा ये कैसे दौड़ेंगे, ये खुशामदी और झूठों का गिरोह कि जो हुक्मरानों को अंधा कर देता है, उनको समझ में नहीं आता कि क्या करना है क्या नहीं करना, इन खुशामदियों के चक्कर में, यही खुशामदी, ये जो बैठे होते हैं सुबह शाम चिल्ला रहे होते हैं, ये झूठे और खुशामदी, इनकी इतनी कसरत हो जाएगी कि जितने चाहते हो अगर पैसा है तो खरीद लो, जागीरें हैं तो खरीद लो, बिकते हैं, अपने आप को खुद पेश करते हैं कि हमें अपने साथ रखिए, हम बड़े अच्छे नारे लगाते हैं, हम बड़ा अच्छा जुलूस उठाते हैं, हम किराए पे भी आदमी ले आते हैं, किराया आप दे दीजिए, हम सब काम कर लेते हैं, तो झूठे और खुशामदी लोगों का राज हो जाएगा मुआशरा, ये राज करेंगे हर तरफ, जब ये देखो कि झूठे और खुशामदी लोग छा गए हर तरफ, तो इंतज़ार करना कि हमारा आखिर आने वाला है, जब ये देखो कि महंगाई इतने उरूज पर पहुंच जाए कि गरीब आदमी मर जाने को तरजीह दे, है अलामत, अभी देखिए कहां तक जाएगी बात, अपनी यहां की बात नहीं कर रहा, यहां तो खुशहाली है, और मेरी बात का यकीन ना हो तो अखबार पढ़ लिया कीजिए, खुद कफील हैं हम लोग, खुशहाल हैं हम लोग,
और तरक्की के गोशवारे भी देख लिया कीजिए, मेरी बात का यकीन ना हो आपको तो टीवी पे भी देख लिया कीजिए, अखबारात में भी देख लिया कीजिए, और वो जो दो चार भोपू पाले हुए हैं ना हुकूमत ने, उनकी भो सुन लिया कीजिए लाउड स्पीकर पे बातें कैसे खुशहाल हो रहे हैं हम लोग, क्योंकि बात यह है कि वो खुशहाल हो रहे हैं। देखिए वो बड़ा हदीस पे अमल करते हैं कि जो अपने लिए पसंद करो वो अपने भाई के लिए पसंद करो, वो कहते हैं हदीस पे अमल करते हैं। भाई इस्लाम ये कहता है कि जो अपने लिए पसंद करो दूसरे, मैं खुशहाल हूँ लिहाजा सब खुशहाल हैं, मेरे लिए पेट्रोल फ्री है लिहाजा सबके लिए फ्री है, मुझे बिल नहीं देना पड़ता बिजली का लिहाजा किसी को भी नहीं देना पड़ता होगा, मेरे लिए सब कीजिए कहना, तो बड़ी शरीयत पे अमल करते हैं, क्योंकि अपना घर खुशहाल, अपना खानदान खुशहाल, अपने दोस्त खुशहाल, लिहाजा पूरा मुल्क खुशहाल। तो हमारे यहाँ तो माशाल्लाह खुशहाली ही खुशहाली है, बदहाली तो कहीं है ही नहीं, अगर कोई कह रहा है तो गलत कहता है, सब जगह खुशहाली, सब जगह सब्जा ही सब्जा है, लिहाजा कहीं और की बात होगी कि महंगाई उरूज में पहुंच जाएगी, गरीब आदमी की कुव्वत खरीद खत्म हो जाएगी, चंद लोग वसाइल पर काबिज हो जाएंगे, एक सिस्टम जकड़ के रख लेगा। तशरीह कर रहा हूँ, अब ये मासूम का जुमला नहीं, आगे तक पहुँचाने के लिए तशरीह कर रहा हूँ जुमले की, इसी जुमले की मासूम के कि क्या हश्र होगा गरीब का, कि चंद लोग वसाइल पर काबिज हो जाएंगे, सरमाया बढ़ता चला जाएगा और गुर्बत भी बढ़ती चली जाएगी, चंद लोगों का सरमाया बढ़ता चला जाएगा, चंद लोगों की गुर्बत इस हद पे पहुंचेगी कि इज्तिमाई खुदकुशी करेंगे लोग, अपने खानदान को मारेंगे, बाद में अपने आप को मार लेंगे कि क्या करें, क्योंकि आगे कुछ नहीं है उनके लिए, क्यों चंद लोग हैं जागीरों पर काबिज होंगे, किसी की जागीर इतनी बड़ी होगी कि घोड़ा दौड़ाता रहेगा सुबह से शाम तक, उसकी सरहद ही खत्म नहीं होगी। आपके यहाँ तो है ना ये सिस्टम, क्यों बुरा मान रहे हैं सुन लीजिए ना अमल कीजिएगा, लेकिन है तो सही बात है ना, कि इतनी बड़ी जागीरें कहाँ से आई, हजरत आदम ने दी थी, अब्बा दादा की है, अब्बा दादा को कहां से मिली, उनके अब्बा दादा ने, उनके अब्बा दादा को, उनके अब्बा दादा ने, तो बात आदम तक पहुंच गई कि नहीं पहुंच गई, हजरत आदम ने दिए इनको, लिहाजा इनकी जागीरें इनकी जमीनें। अब इसको मैं क्या अर्ज करना चाहूं, बात कहीं से कहीं निकल जाएगी, एक एक चीज का हिसाब होगा कि नहीं होगा, ऐसे नहीं तबाह होते मुआशरे, शरीक होते हैं ये तबके किसी माशरे को तबाह करने के लिए, क्यों इन्हें कोई फिक्र नहीं होती, ये सरमायादार हैं, ये बड़े बड़े जागीरदार हैं, अगर कुछ होगा तो गरीब पर होगा, हमें क्या होगा, अगर कोई दूसरा भी आया तो हम उसे सलूट कर देंगे, हम उसके आगे बैठ जाएंगे, हमारा क्या जाता, हमारी जमीनें जमीनें रहेंगी, हमें सर का खिताब मिलेगा, हम उनके वफादार बन जाएंगे, हमारा क्या जाता, वो किसान वही रहेगा, मजरे वही रहेगा, मजदूर वही रहेगा, जो 100 साल पहले उसका हाल था आज शायद उससे भी बदतर हो गया और मजीद बदतर हो जाए। बात तो रिकॉर्ड में रहना चाहिए कि कोई बोल रहा है, वरना आप कहेंगे बोला कब था, किसी ने बताया कब था, इसलिए कि शायद कहीं दिलों में दस्तक, कहीं आवाज पड़ जाए कि नहीं ये अल्लाह की मखलूक जो जमीन पर फिर रही है, अल्लाह ने अगर मुझे हैसियत दी है, मुझे जागीर दी है, मुझे सरमाया दिया है, तो इनका सरपरस्त भी बनाया है, नहीं बनाया है, अल्लाह ने इनका सरपरस्त भी बनाया है, लिहाजा महंगाई वहां पहुंच जाएगी कि गरीब खाने पर मरने को तरजीह देगा, इस तरह सरे बाजार रुसवा हो जाएगा गरीब, कि उसके साथ इंसाफ तो दूर की बात है, जो उसके पास होगा वो भी लूट लिया जाएगा, आवाज़ उठाने की इजाज़त नहीं होगी, और अगर कभी दो चार केस आपके सामने आ जाते हैं ना अजीज़ों, तो गरीबों की हमदर्दी में नहीं आते, बल्कि हर एक को एक माई दरकार है, एनजीओस को एक ऐसी खातून की तलाश रहती है कि जिसे जो मिले और उसे पूरा दुनिया पूरा यूरोप अमरीका घुमाया जाए और उसके नाम पर डॉलर और पाउंड इकट्ठे किए जाएं। अगर इतने मजलूमों के दोस्त हैं, इनके इतने गरीबों के दोस्त हैं, तो इराक में कितना कत्लेआम हो रहा है, फलस्तीन में कितना कत्लेआम हो रहा है, लुबनान में मासूम बच्चों के साथ क्या हो गया, कहां गई एनजीओ, कहां गई है चौधरी
और चौधरानियां जो हुकूक इंसानी के चैंपियन बन के फिरते हैं, क्यों नहीं बोलेंगे, कभी नहीं बोलेंगे, इनकी जबानें बंद हैं, क्यों, कैसे बोलें उस मगरबी दुनिया के खिलाफ जो इन्हें ठूसती है मुंह में डॉलर और पाउंड, जो इन्हें दौलत देते हैं इसलिए कि हमारे मफाद में काम करना है, अपने मुआशरे की बुराइयों को लाओ ताकि हम अपने मुआशरे को दिखाएं, तुम्हें यह हक नहीं कि हमारी बुराइयां और हमारे जुल्म लोगों को बताओ। कभी इन्होंने मगरिब की बेरहमी से पर्दा उठाया, कभी मगरिब की कत्लो गारत गरी के खिलाफ बात की, कभी उनके हाथों होने वाले मजालिम को यह आपके सामने लाए, नहीं नहीं ला सकते, क्योंकि उन्हीं के परवरदा हैं, उन्हीं ने इन्हें परवान चढ़ाया है, कभी भी नहीं कर सकते ऐसा। ये तो इसलिए पाले गए हैं कि यहाँ के ऐब लेकर जाओ और दुनिया के सामने आया करो कि ये हो रहा है यहाँ इस्लाम के नाम पे हो रहा है, जबकि इस्लाम का उससे कोई ताल्लुक नहीं। जब ये देखो, अब इसके बाद इमाम फरमाते हैं, एक बार सलावत भेज दीजिए मोहम्मद आले मोहम्मद पर। अब छठा इमाम फरमाता है, जब ये देखो कि हमसाया हमसाये को अजियतें देने लगे, हालांकि हमसाया क्या है, हमसाये का हक कैसा है 40 घर तक, कि जो अपने लिए वो उसके लिए, अगर किसी घर में फाका है तुम्हारे हमसाये में तो अल्लाह माफ़ नहीं करेगा, ना नमाजें कबूल करेगा ना रोज़े कबूल करेगा, तो ये हमसाये का हक। लेकिन एक ऐसा वक्त आएगा कि हमसाया हमसाये का दुश्मन बन जाएगा, तो कम से कम ये तो आज हो रहा है ना, हो रहा है ना कि हमसाया हमसाये के खिलाफ खड़ा, हमसाया हमसाये की मुखबरी कर रहा है, हमसाया हमसाये को मारने के दर पे है, हमसाये हमसाये को अजियत देगा और कोई भी उसे रोकने वाला नहीं होगा, कि क्यों अपने हमसाये को अजियत दे रहा है, क्यों अपने बराबर वाले को तंग कर रहा है, इस हमसाये को आप कहीं तक ले जाइए। अब आइए फिर फरमाता है छठा इमाम, जब ये देखो, अब ये बड़ा अहम मसला है जो पेश करने जा रहा हूँ, इसी पर आज मजलिस खत्म होगी, अल्लाह मुझे हिम्मत दे। जब ये देखो कि शराब खुल्लम खुल्ला शराब नोशी का चलन आम हो जाए, लोग शराब की तरफ बढ़ें, लोग शराब खानों की तरफ जाएं, लोग शराब आम करने के लिए तहरीकें चलाएं, है ना, शुरू हो गई ना तहरीक, हक दो शराबियों के, हुकूक दो गरीबों के, नहीं दो शराबियों को दे दो, शराबियों के हुकूक दो, क्यों, शराब हराम कब है। जब ये देखो कि शराब नोशी का चलन आम होने लगे मुआशरे में, तो समझ लो क्या वो हमारा आखिर आने वाला है, इस तरह से शराब की दिफा किया जाए कि खौफ खुदा उठ जाए लोगों के दिल से। कितने दंदनाते हुए आते हैं चैनल्स पे बैठ के कहते हैं कि शराब कब हराम है कुरान में, बताइए कहाँ लिखा है हराम है, वाकई कुरान में तो कहीं भी नहीं लिखा, कुरान में कहीं नहीं लिखा शराब हराम है। लेकिन जनाब आज आप कहने के बताइए कहाँ शराब हराम है, कल आप कहेंगे बताइए नमाज कहाँ वाजिब है, कहाँ वाजिब है नमाज, मैं आपको सवाल दे रहा हूँ, और कुरान में कहीं लिखा है नमाज वाजिब है, बता दे कोई लफ्ज़ वाजिब मुझे बता दे नमाज के साथ। फिर आप कहेंगे रोज़ा कब वाजिब है, क्योंकि रोज़े के साथ भी वाजिब का लफ्ज़ नहीं है, हज के साथ वाजिब का लफ्ज़ नहीं है, खुम्स के साथ वाजिब का लफ्ज़ नहीं, ज़कात के साथ वाजिब का लफ्ज़ नहीं, किसी इबादत के साथ वाजिब का लफ्ज़ नहीं है, फिर क्या किया जाए, क्या किया जाए, तो कोई इबादत वाजिब नहीं और कोई हराम हलाल नहीं, कोई हलाल हराम नहीं है ही नहीं, तो फिर क्या किया जाए, क्योंकि कुरान में तो नहीं है। लेकिन चलिए हम उधर से नहीं आते, हम इधर से आते हैं, ये जो तहरीक चली है ये खुद एक बहुत बड़ी अलामत, ये अलामत है कि शराब के लिए तहरीक है, कि शराब को खोला जाए आम किया जाए, क्यों, अरे छुपके भी तो लोग पीते हैं, मैंने वादा किया था ना इस पर बात करूंगा, अब आज अच्छा मौका है क्योंकि अलामत में आ गया, छठे इमाम ने अलामत बताई कि शराब नोशी का चलन आम करने की कोशिश की जाएगी, खौफ खुदा उठ जाएगा, शराब कैसे हराम है, वाकई तीन आयतें हैं, तीनों में कहीं भी हराम नहीं है। पहले जब किसी ने पूछा सूरह बकरा में 219वीं आयत में तो रसूल ने फरमाया यसअलूनका अनिल खमरे वल मैसिर कुल फीहिमा इस्मुन कबीर, ए रसूल ये आपसे पूछते हैं शराब और जुए के बारे में, तो आप कह दीजिए कि इसमें बहुत बड़ी बुराई है, इसमें बहुत बड़ा गुनाह है, व मुनाफे लिन्नास और लोगों के लिए फ़ायदा भी है।
وَإِسْمُهُمَا أَكْبَرُهُمَا لیکن ان کا گناہ ان کی برائی ان دونوں سے بڑھ کر ہے, یعنی منافع سے اس کے فائدے سے ان دونوں کی برائی اور گناہ بڑھ کر ہے. مگر حرام کا لفظ تو نہیں ہے, یہی تو ہے نا کہ منافع کم ہیں برائیاں زیادہ ہیں. منافع کیا ہیں؟ وہ جو لوگ کہتے تھے ذرا اعصاب کو سکون مل جاتا ہے, ذرا تھکاوٹ دور ہو جاتی ہے, نیند اچھی آ جاتی. کیوں؟ اس زمانے میں شراب پی ایسے جاتی تھی جیسے پانی, عادی تھے لوگ. لہذا ایک دم سے حکم نہیں آیا. اللہ کے شریعت میں تو حرام ہے نا, کیا بتائیے کہ سارے احکامات پہلی دن رسول نے پہنچا دیے تھے یا رفتہ رفتہ پہنچائے تھے, اور ایک حکم پہنچانے میں تو اتنی دیر لگی تھی رسول کو کہ 23 سال کی خدمات ایک طرف تھی, 23 سال کی تبلیغ ایک طرف تھی, اور ایک حکم ولایت پہنچانا ایک طرف تھا. کیا پہلے اللہ کا ولی نہیں ہے علی؟ کیا پہلے رسول کا جانشین نہیں ہے علی؟ کیا پہلے مولا نہیں ہے؟ اول سے مولا ہے, جب سے خلق ہوا ہے مولا ہے. لیکن 23 سال لگے خدا کے رسول کو یہ حکم پہنچانے میں, تو یہ کتنی بڑی دلیل ہے کہ شریعت میں ہر حکم موجود, لیکن جتنا ایمان بڑھتا جاتا تھا ویسے ویسے رسول حکم پہنچاتا تھا. تو شراب اور جوا اس طرح سے عام تھے معاشرے میں کہ شراب پینا برائی نہ تھی, جوا کھیلنا کھیل تھا, بچے کھیلتے تھے جوا, رچ بس گیا تھا معاشرے میں. تو یہ آپ سے پوچھتے ہیں شراب اور جوئے کے بارے میں, کہہ دیجئے کہ ان کا گناہ زیادہ, ان کی برائی زیادہ ہے, ان کے فائدے ہیں لوگوں کے لیے لیکن کم ہیں. اسمہما اکبرہما, ان کا گناہ ان کی برائی ان دونوں سے, منافع سے زیادہ ہے. لیکن حرمت کی بات تو نہیں آئی. وقت گزرا, پھر تھوڑے عرصے کے بعد نشے میں نماز پڑھنی شروع کر دی. رسول تو پڑھا کے چلے گئے, وہ وہاں پڑھا ہوا ہے نشے میں یا پڑھا رہا ہے, کہیں سے خبریں آ رہی ہیں کہ نشے میں پڑھا رہا تھا, اس کو پتہ ہی نہیں. ظہر کی پڑھائی کے, فجر کی پڑھائی کے, مغرب کی پڑھائی کے, عصر کی پڑھائی, کیا پڑھائی کچھ نہیں معلوم. تو اب دوسری آیت آئی سورہ نساء کی 43 آیت, یا ایھا الذین آمنوا لا تقربوا الصلاۃ وانتم سکاریٰ حتیٰ تعلموا ما تقولون, اے مومنوں خبردار نماز کے قریب مت جانا. بس اتنی رکھیے آپ, جائیے گئی نہیں قریب. آیت کہہ رہی ہے, قرآن کہہ رہا ہے, یا ایھا الذین آمنوا, اے مومنوں خبردار نماز کے قریب نہ جانا. بس آدھی پکڑ کے رکھیے, باقی ضرورت کیا ہے آگے پڑھنے کی. جو پوچھے گا, یار لکھا ہوا ہے قرآن میں موجود ہے, مومنوں کبھی نماز کے قریب نہ جانا. بہت ڈرتا ہے نا مومن اس سے, پتہ نہیں کیوں ڈرتا ہے, کیا اس میں ایسی چیز ہے کہ ڈرتا ہے اس سے؟ مسلمان مومن سب کی بات کر رہا ہوں, جو ڈرتے ہیں ان کی بات کر رہا ہوں, جو پڑھتے ہیں ان کی بات نہیں کر رہا. یا ایھا الذین آمنوا لا تقربوا الصلاۃ, توڑ دیا آیت کو, بس نہیں جانا قریب. آگے کیا تھا بھائی؟ وانتم سکارا, در حالی کہ تم نشے میں ہو. اگر نشے کی حالت میں ہو قریب مت جانا نماز کے. حتی تعلموا ما تقولون, یہاں تک کہ تمہیں معلوم ہو کہ تم کہہ کیا رہے ہو. یعنی اب دوسری خرابی بتائی کہ شرابی کو یہ پتہ ہی نہیں ہوتا کہ وہ کہہ کیا رہا ہے, ہوا کہ نہیں ہوا. نشے کی حالت میں دو کی چار پڑھائیں کہ نہیں پڑھائیں, اور چار پڑھانے کے بعد نشے میں پوچھا کہ نہیں پوچھا اور پڑھاؤں, کہ میں تو اور پڑھا دوں, مذاق اڑا رہے ہیں نا نماز کا. یہاں بتا دیا گیا خبردار نشے کی حالت میں کوئی مسجد میں نہ آئے, منع کر دیا. لیکن حرمت تو پھر بھی نہیں آئی نا, حرمت نہیں آئی. اب آئیے سورہ مائدہ کی 90 آیت. اب یا ایھا الذین آمنوا انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان فاجتنبوہ لعلکم تفلحون, اے ایمان والو, تیسری بار حکم آ رہا ہے, اے ایمان لانے والو, چار چیزوں کا ذکر ہوا, شراب, جوا, بت پرستی اور ازلام, یعنی پانسے والا جوا. جوئے کی دو قسمیں تھیں بلکہ کئی قسمیں تھیں. ازلام جو پانسے سے کھیلا جاتا تھا, جو آج بھی کیسینوں میں پانسے سے کھیلا جاتا ہے نا, چلا دیتے ہیں مشین, لٹو گھما دیتے ہیں, اس میں پانسا ڈال دیتے ہیں, جس کو پتہ نہیں چھکا کہتے ہیں کیا کہتے ہیں, یہ تو وہی پانسے والا ہے. کہ ماں یہ پانسا ازلام, یہ پانسے کا جوا, شراب جوا بت پرستی اور ازلام, یعنی پانسے کا جوا. رجسم, یہ رجس ہے, پلیدگی ہے.
तीन तरह से हुर्मत साबित है, तीन चीजों से इस आयत में हुर्मत साबित है। लेकिन किसी दो नंबर मौलवी को पकड़ के बिठाओगे तो वो क्या बताएगा कि कहां से हराम है, शराब कैसे हराम है। सुनो, तीन इस आयत में तीन जगह से हराम। कितनी चीजों का जिक्र हुआ? चार। शराब, जुआ, बुत परस्ती और असलाम। ये बताओ, बुत परस्ती, शराब, जुआ, इन चारों का एक हुक्म आ रहा है, इन सब का एक हुक्म। इन्नमल खमरो वल मैसरो वल अनसाबो वल असलामो रिच्छम। रिच है यानी पलीदगी है, नजासत है। इस्लाम में हर नजासत हराम है कि नहीं? इस्लाम में हर नजासत हराम है कि नहीं? रिच है, रिच। एक जगह यह साबित हुआ कि रिच है, यह पलीदगी है, यह नजासत है, हर नजासत हराम। इसीलिए तो हर रिच से अहले बैत को दूर रखा। एक दूसरी चीज, बुत परस्ती के साथ शराब का हुक्म है। बुत परस्ती हराम है कि हलाल है, जायज है कि नाजायज है? बुत परस्ती करने के बाद इस्लाम में रहता है इंसान, बुत परस्ती करने के बाद मुसलमान रहता है, तो चारों का हुक्म एक बताया कि नहीं बताया आयत ने? इन्नमल खमर वल मैसर वल अनसाब, बुत परस्ती, शराब, जुआ और पासा, चारों का एक हुक्म। यानी जो हुक्म बुत परस्ती का है वही शराबी का है, वही जुआरी का है। रिच्सुम मिन अमले शैतान, ये शैतान के कामों में से है, ये पलीदगी है। तो दो जगह से साबित हुआ, एक बुत परस्ती के साथ करार दिया शराब को, एक रिच पलीदगी करार दिया। और पलीदगी क्या है? नजासत। नजासत इस्लाम में हराम है कि नहीं? और तीसरा बाद में क्या? फजतनेबू हो, अम्र का सीगा। तमाम मकातिब फिक्र जानते हैं कि शरीयत में जहां भी अम्र का सीगा यानी हुक्म के साथ बात आए, ये अम्र वाजिब पर दलालत करता है। फजतनेबू हो यानी हट जाओ इससे दूर, इससे दूर रहना वाजिब है। बस ये आयत आई और रसूल ने शराबियों की नमाज पढ़ाने से मना कर दिया। जब ये आयत आई, रसूल ने जकात और खुम्स देने से मना कर दिया कि खबरदार, कोई शराबी को खुम्स में से भी ना दे, जकात में से भी ना दे। नमाज जनाजा पढ़ाने से मना कर दिया, शराबी बीमार हो जाए तो रसूल का हुक्म है कि उसकी अयादत के लिए भी मत जाओ। हराम है कि हलाल? लेकिन कितने आराम से, सुकून से आप लोगों को दूसरे मसाइल में उलझा के शराब को आम करने की बातें की जा रही हैं, देखा आपने? तो ये मौला बता रहे छठा इमाम के, जब ये देखो कि इस्लामी मुआशरों में शराब इस तरह से फैलाने की बात की जाए, तो इंतज़ार करो, अपने आप को तैयार रखो, वो हमारा आखिरी ज़रूर आएगा। बस समझ लेना कि हमारा आखिरी आने वाला है। सलावात भेज दीजिए मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। बहुत मुश्किल हो रहा है ना, बहुत मुश्किल हो रहा है आपके लिए मज़मून सुनना, लेकिन मैं क्या करूं, मैं चाहता हूं कि ज़्यादा से ज़्यादा मैटर आप तक पहुंच जाए, लिहाजा इधर उधर अतराफ में नहीं जा रहा। क्यों? हम सब की एक ही ख्वाहिश है आज के दौर में, हम सब की एक ही आरज़ू। हम सब क्या चाहते हैं कि दुनिया अमन सुकून का गहवारा बन जाए, मेरे लिए नहीं, सब के लिए, सब इंसानों के लिए। सब की फिक्र करो, अपनी नहीं, अपने बच्चों की नहीं। जैसे अपने बच्चों की फिक्र करते हो, ऐसे दूसरों के बच्चों की फिक्र करना सीखो। ये इंसानियत है, ये सबसे बड़ा मजहब है। अगर इंसानियत नहीं है तो कुजा इस्लाम, कुजा ईमान, कुछ भी नहीं है। इंसानियत का तकाजा है कि गरीब परवर बन जाओ, दूसरों के दर्द को अपने दिल में महसूस करो। हम सब की आरजू है कि नहीं है? हम सब की आरजू है कि तारीकी छट जाए, ये अंधेरा दूर हो जाए और वो सुबह का सूरज तुलू हो जाए, ये बादल हट जाए, वो चौदहवीं का चांद निकल आए,
जिसके देखने कोई आंखें तरस रही हैं, जिसके लिए हर साल आप जश्न मनाते हैं ना। और बस एक और आज पढ़ दूं आपके सामने कि जब ये देखो कि गैर खुदा की इताअत में माल खर्च किया जा रहा है, गैर खुदा की इताअत क्या है, यानी वो काम जिनमें खुदा राजी ना हो, माल खर्च कर रहे हैं, दौलत फरावान खर्च कर रहे हैं, इसके लिए चाहिए फंक्शन के लिए ये लो, नाच गाने के लिए चाहिए ये लो, फला जालिम लीडर जलसा करने आ रहा है ये लो, क्यों इससे बाद में हमें भी कुछ लेना है। लिहाजा गैर खुदा की इताअत क्या है, ये जितने मासियत के काम हैं जब इनमें खर्च होने लगे। तो अब इंसाफ से बताइए, आपकी जमाहियों ने मुझे मजबूर किया कि मैं मजलिस को ख़त्म करूं, अब आप इंसाफ से बताइए कि इंतज़ार है कि नहीं, ये बादल छटे कि ना छटे, ये तारीख रात ख़त्म हो कि ना हो, हर एक की ख्वाहिश है कि नहीं, हर एक की ख्वाहिश। क्यों, हर आदमी चाहता है कि ये अंधेरी रात नूर में तब्दील हो जाए, रोशनी बिखर जाए चारों तरफ, निकल आ ए महे ताबा हटा के रुख से बदली को, निकल आ ए महे ताबा हटा के रुख से बदली को, ये सारी कायनात एक आलम तनवीर बन जाए। सब ये चाहते हैं कि उसका नूर जाहिर हो जाए, तो उसके लिए तैयारी चाहिए कि नहीं चाहिए अजीजों, चाहिए ना। हर चीज़ सुन लेंगे आप मजालिस में, लेकिन ये भी तो सुनते चले जाओ कि कुछ लोगों को तो तैयार होना पड़ेगा ना, पहले अज़्म तो पैदा करो, तड़प कर पुकारो तो सही कि मौला अदना से सिपाहियों में ही शामिल कर ले, मैं काबिल तो नहीं आका मगर तेरे ग़ुलामों में जो मेरा नाम आ जाए मेरी तकदीर बन जाए। आ सकता है, क्यों नहीं आ सकता, क्यों नहीं आ सकता, जब होर इधर आ सकता है तो हम क्यों नहीं जा सकते। हम तो पैदा ही मोमिन घरानों में हुए, हमें तो जन्म ही उन माओं ने दिया है कि जिनके सीनों में मोहब्बत अहले बैत, जिन्होंने दूध में हमें मोहब्बत अहले बैत दी, तो क्यों नहीं, मायूसी कैसी, यह सोचना कैसा कि हम कहां, वो का क्यों नहीं, हम क्यों नहीं। इंसान तो बनो, इंसानों वाला अज़्म तो पैदा करो, ये दुनिया में जितने बड़े बड़े काम किए लोगों ने, ये इंसान ही तो थे तुम जैसे, कौन है वो, इंसान है, तो पहले तो ये यकीन पैदा करो कि मैं ही हूँ, मैं क्यों नहीं, मैं इमाम का सिपाही, मैं इमाम के लश्कर का सिपाही। जब ये यकीन पैदा हो जाएगा, खुद ब खुद इंसान उस रास्ते पर चलना शुरू कर देता है, इमाम हाथ थाम लेता है, जब देखता है कि सच्चा है इश्क में, जब गुजारेगा अंगारों पर से गुजारेगा, यानी मुश्किलात से गुजारेगा, मुसीबतों से गुजारेगा, कितनी देर तक साबित कदम रहते हो, कितनी देर तक साबित कदम रहते हो, जितना जिसका अज़्म और हौसला होगा उतने ही बड़े दर्जे पर इमाम की नुसरत के मौके पर फाइज होता चला जाएगा, जितना मकाम बड़ा होगा उतने ही इम्तिहानात ज़्यादा होंगे। इतना सा उसूल नहीं मालूम कि आपके मसाइब वक्ती हैं, इमाम ज़माना के मसाइब 1400 साल हो गए, 1150 साल से इमाम मुसीबतें देख रहा है, क्यों आपको नहीं मालूम, हर सदी में जहां शियों पर जुल्म हुआ है इमाम शरीक है, उनके गम में शरीक है कि नहीं, लाखों करोड़ों दाग इमाम दिल पर लिए हुए, कितने मसाइब हैं इमाम ज़माना के। लेकिन फिर मैं वही बात करूंगा, मेरी मजबूरी है, मौजू से नहीं हटना था, अगरचे कि आज वफात की तारीख है जनाबे पैगंबर ख़त्मी मर्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, लेकिन मेरी मजबूरी है कि मुझे मौजू पे पढ़ना था, और मुझे यकीन है कि खुदा का रसूल इससे खुश हुआ होगा, यकीनन खुश हुआ होगा। मैंने कहा ना कि चंद जुमले भी कबूल हो जाएं तो कितनी बड़ी सआदत है, क्यों, रसूल ही ने तो ये निशानियां बताई, रसूल ही ने तो ये अलामात बताई कि दीन से इस तरह दुनिया खाली हो जाएगी जैसे बर्तन को उलट दिया जाए और बर्तन में जो कुछ भी हो सब नीचे गिर पड़ता है, ऐसे दीन से खाली हो जाएगी दुनिया, यानी खोखला रह जाएगा दीन, नाम रह जाएगा और कुछ नहीं, तो उसी रसूल ने तो बताया। तो अब इमाम के मसाइब देखने के बाद मुझे हदीस रसूल याद आ जाती है कि तमाम अंबिया के मसाइब एक तरफ, मुझ तन्हा रसूल के मसाइब एक तरफ,
इसकी तशरीह करना चाहता हूँ आपके सामने। क्या है पैगंबर के मसाइब, कौन से मसाइब हैं पैगंबर जिनके लिए कह रहे हैं कि तमाम अंबिया से ज़्यादा मुझ पर मसाइब पड़े, तमाम अंबिया के मसाइब मिलाकर इतने नहीं। माजरत चाहता हूँ क्योंकि मेरे में तो ये मादा है तहकीक करने का जो मुझे चैन से बैठने नहीं देता। मैंने बड़ा गौर किया पूरी सीरतुन्नबी को, जहाँ तक मेरे इम्कान में था सारी सीरतुन्नबी को कौन खंगाल सकता है, जिस हद तक इम्कान में था पढ़ता रहा। मुसीबतें देखी, ताइफ में पत्थरों के दरमियान दबा हुआ भी देखा मैंने रसूल को, शाब अबी तालिब में जर्रों से मट्टी से उनको जो पनाह लिए हुए, मैंने खुराक के जर्रों को दाल और चावल के दानों को चुनते भी देखा। ढाई साल रसूल को उस मुसीबत में देखा, रसूल को पत्थर खाते भी देखा, सीरत में देखा मैंने, रसूल को तान व तशनी लोगों को करते हुए भी देखा रसूल पर, ये सब उंगलियां उठाते भी देखा, जबानें खुलते भी देखा, सब नज़र आया मुझे। जंगे मुसल्लत की रसूल पे, रसूल के चचा, रसूल के चचाजाद भाई अबू उबैदा हारिस बद्र में छीने गए, रसूल का चचा हमजा बेहतरीन चचा जो चचा से ज़्यादा रसूल का दोस्त था, गमगुसार था, रसूल के जानू पे दम तोड़ गया। रसूल ने उसकी लाश को देखा और किस आलम में देखा, तो जितनी मुसीबतें देखता हूँ, हिजरत करने पे मजबूर किया, अपने वतन को छोड़ना कितनी बड़ी मुसीबत है, रात की तारीकी में रसूल को निकलना पड़ा, वाकई इतनी मुसीबतें। लेकिन इंसाफ की बात यह है कि मेरी तसल्ली नहीं हुई, क्यों, जब मैंने जनाबे अय्यूब की मुसीबतों को देखा, जनाबे नूह की मुसीबत को देखा, जनाबे याकूब की मुसीबत को देखा, जनाबे यूसुफ की मुसीबत को देखा, जनाबे याहिया के आरे से चीर दिया जाने के वाक़े को देखा, मेरी समझ में नहीं आया। बेशक मेरे रसूल पे इतनी मुसीबतें पड़ी मगर तमाम अंबिया से ज़्यादा, ये बात मेरी समझ में नहीं आती थी। ये मेरी समझ में कब आई बात, बस रसूल इस दुनिया से गए और जो सितम शुरू हुआ औलादे रसूल पर, यानी रसूल ये बताना चाह रहा है कि अरे मेरी मुसीबतें ये मत समझो कि जो सिर्फ मुझ पर पड़ी, फातिमा की मुसीबत में मैं शरीक हूँ, अली की मुसीबत में शरीक हूँ, हसन की मुसीबत में शरीक हूँ, हुसैन की मुसीबत में शरीक हूँ, अरे करबला में शबी है पैगंबर की सूरत में अली अकबर की शहादत क्या कहती है, अरे एक के साथ शरीक हूँ, चैन से ना रहने दिया गया मेरी औलाद को, लिहाजा सबकी मुसीबतें एक तरफ, मेरी मुसीबतें एक तरफ, क्योंकि मेरे बच्चों पर जो मुसीबतें पड़ी वो किसी नबी की औलाद पे ऐसी मुसीबत नहीं आई जो मेरे बच्चों पर आई। कैसे अजरे रिसालत दिया रसूल को जो इनको जुलमात से नूर की तरफ लाया, जो इनको जहल से इल्म की तरफ लाया, उसकी ज़िंदगी में ही ये एहतमाम शुरू कर दिया था कि इसकी आंखें बंद हो और इख्तदार पे हमारा कब्ज़ा हो जाए। खैबर में दिया गया जहर आहिस्ता आहिस्ता काम कर रहा है। खुदा के रसूल को अपनी वापसी के वक्त का इल्म हो गया, जिब्राइल ने खबर दे दी कि ए हबीब तैयारी कर लीजिए, आपके महबूब ने आपको याद किया है, या जिसके आप महबूब हैं बस उसकी तरफ जाने की तैयारी। रसूल देख रहे हैं हालात को, मदीने के हालात को भी, इस्लामी ममलिकत के हालात को भी। फौरन जैश उसामा तश्कील दिया, हुक्म दिया कि जो भी जा सकता है मदीना खाली करे और उसामा इब्ने ज़ैद के लश्कर में जाकर शामिल हो जाए। कुछ लोग गए, फिर मालूम हुआ कि रसूल बीमार हैं, वापस पलटे, फिर रसूल ने ताकीद की कि जाओ जैश उसामा में शरीक हो जाओ, फिर वापस, क्यों, जाना नहीं चाहते, जानते हैं कि हम गए कुछ हो जाएगा। रसूल गजबनाक हुए इस बात में कि मैं तुमसे कहता हूं जाओ मगर ये नहीं जाते, क्यों, ये भी मामलात को समझ रहे हैं, समझ रहे हैं। और जब वो वक्त करीब आया, खुदा के रसूल ने कहा लाओ कलम दवात मुझे दो, मैं तुम्हारे लिए नसीहत लिख के जाता हूँ, वसीयत लिख के जाता हूँ, नविश्ता छोड़े जाता हूँ, ताकि उसके बाद तुम कभी गुमराह ना हो सको। दौड़े कुछ लोग कलम दवात लाने के लिए और कुछ लोग आड़े आ गए, खबरदार कलम दवात ना देना, क्यों, अभी माज़ अल्लाह रसूल पर मरज का गलबा है,
मैंने वो लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं किया जो इस्तेमाल करने वाले ने इस्तेमाल किया था। सियाह सित्ता में मौजूद हैं बाज़ किताबों में, उनमें वो जुमला कि अभी मरज का गलबा है, रसूल को कुछ ना देना, रसूल के हाथ में कुछ ना देना, तो जब रसूल आखिर में लिखने पढ़ने से माजूर है, माज़ अल्लाह खाकम बदहन, और आखिर वक्त की वसीयत किसी काबिल नहीं है, तो फिर दूसरों की वसीयतें क्यों कबूल की गई? दूसरों के आखिरी वक्त में जो उन्होंने वसीयत की उन पे अमल क्यों किया गया? जब रसूल पे मरस का गलबा है तो दूसरों पे तो बदरजे औला होना चाहिए था। इतना शोर हुआ, इतना हंगामा हुआ कि रसूल गजबनाक हो गए और हुक्म दिया कि चले जाओ मेरे पास से, शोर ना करो मेरे पास। अली बाहर निकले, आंखों में अश्क है, कहा चले जाओ यहां से, रसूल चाहता है कि चले जाओ, उसे अकेला छोड़ दो। अब जानते हैं रसूल के मेरे बाद क्या होने वाला है। अली भी पास बैठे हैं, फातिमा भी पास बैठी, आने वाले वक्त को सोच के रसूल की आंखों से अश्क बह रहे हैं। आओ अली मेरे पास आओ। अली के सर को सीने पर रखा और जोर से दबाया, अली तैयार रहना मेरे बाद उन मुसीबतों के लिए जो तुम पर पड़ने वाली हैं। कभी अपनी बच्ची को देखते हैं, कभी अपनी बच्ची को देखते हैं और तसल्ली देते हैं, किस बात की तसल्ली देते हैं कि मेरी बच्ची इत्मीनान रख, सबसे पहले तू मुझसे आके मिलेगी। रोते रोते अचानक जो बच्ची मुस्कुराई थी तो उसका सबब यह था कि बाबा ने बशारत दे दी थी, यानी बाबा ने बता दिया था कि इनके इतने जुल्म और सितम होंगे कि तू ज्यादा दिन जिएगी नहीं, तू मेरे पास आ जाएगी। मेरी बच्ची मेरे घर के अफराद में, मेरे अहले बैत में सबसे पहले जो मुझसे मिलेगा वो तू होगी। यह है फातिमा, और फातिमा का मकाम क्या है? फातिमा का मकाम यह है कि बस अब बाबा बिछड़ने वाला है, दरवाजे पे किसी ने दस्तक दी, आने वाले ने इजाज़त मांगी, दुख्तरे रसूल अंदर दाखिल होने की इजाज़त दीजिए, बेटी ने मना कर दिया, वापस चले जाओ। अभी बेटी पास बैठी हुई है, थोड़ी देर बाद फिर दस्तक दी, फिर बेटी ने कहा वापस चले जाओ। अभी बेटी बैठी है अपने बाबा के पास, जब तीसरी बार दस्तक हुई तो अब जरा तेज लहजे में, गुस्से के लहजे में शहजादी ने कहा, अरे तुमने सुना नहीं, अभी फातिमा बैठी है अपने बाबा के पास। रसूल ने आंखें खोली, आखिर वक्त में क्या खिदमत अंजाम दे रही थी फातिमा? अरे पानी की पट्टियां रसूल की पेशानी से बदलती जा रही थी। आंखें खोली रसूल ने, कहा मेरी बच्ची जानती है ये कौन है, जानती है ये कौन है? ए मेरी बच्ची, इसे किसी घर में दाखिल होने के लिए इजाज़त की ज़रूरत नहीं पेश आती, लेकिन इसकी मजाल नहीं कि तेरी इजाज़त के बगैर दहलीज को पार कर ले। मेरी बच्ची आने दे, अरे कोई और नहीं, मलकुल मौत अल्लाह का पैगाम लेकर आया है मेरे लिए। यह है फातिमा का मकाम। अब तसव्वुर कीजिए कि जब रातों को जाग जाग के रोती होगी बच्ची अपने बाबा के लिए, तो क्या हाल होता होगा कब्र में मुस्तफा का। तसव्वुर कीजिए कि जब घर के दरवाजे को जलाने के लिए आए होंगे, क्या गुजरती होगी रसूल पे, ऐ परवरदिगार देख ये मेरी उम्मत है, ये मेरे कलमा पढ़ने वाले हैं, मेरा कलमा भी पढ़ रहे हैं, मेरी बेटी के दरवाजे को भी जला रहे हैं। अरे एक मौका थोड़ी, कभी फातिमा की शहादत, कभी अली के सर पे जरबत, कभी हसन के जिगर के टुकड़े, और एक मकाम और मुझे बयान करने दीजिए रसूल की मुसीबत का। अरे रसूल की कितनी बड़ी मुसीबत है कि शबी है पैगंबर खाक पे एड़ियां रगड़ रहा है, हुसैन का कड़ियल जवान एड़ियां रगड़ रहा है, बर्छी का फल कलेजे में है, और हुसैन
जिनको ये मरहला दरपेश है कि अली अकबर के कलेजे से बर्छी का फल निकाले, आजादारों यकीन रखो कि ये भी वो मुसीबत है कि रसूल भी आ गए, बाबा भी आ गए, भाई भी आ गया, माँ भी आ गई, और रसूल कहता होगा, नाना कहता होगा, मेरे लाल हुसैन इस मरहले से गुजर जा, इस इम्तिहान से गुजर जा, एक एक हिम्मत बताता बनाता होगा, और हुसैन कहता होगा, नाना देख रहे हो, अरे ये कोई और नहीं तुम्हारी शबी है जिसे खाक और खून में गलत किया गया है, ऐ बाबा देख रहे हो अपने बेटे हुसैन के इम्तिहान की मंजिल, अरे खैबर का दर उखाड़ा था, अब अपने हुसैन का, अरे बाबा बताओ खैबर का दर उखाड़ना आसान था या अली अकबर के कलेजे से बर्छी का फल। अल्लाह लानतुल्लाह अलल कौम अज़्ज़ालिमीन। وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلِبٍ يَنْقَلِبُونَ بَارِ إِلَٰهَا بِحَقِّ مُحَمَّدٍ وَآلِ مُحَمَّدٍ۔ ہماری اس قلیل عبادت کو قبول فرما لے۔ بَارِ إِلَٰهَا، آج کے دونوں شہیدوں کا واسطہ، نانا اور نواسے کا واسطہ، بَارِ إِلَٰهَا، جو مومنین اپنی جائز حاجات رکھتے ہیں ان کی حاجتوں کو آج کی شب پورا کر دے۔ بارِ الٰہی، دنیا میں جہاں کہیں بھی مومنین آباد ہیں ان کی جان و مال، عزت و آبرو کی حفاظت فرما۔ عزاداران حسین کو اپنے حفظ و امان میں رکھ۔ جو مومنین عزادار ہونے کے جرم میں شہید کر دیے گئے انہیں شہدائے کربلا کے ساتھ محشور فرما۔ جو اسیر ہیں بحق اسیران کربلا انہیں رہائی عطا فرما۔ جو بیمار ہیں، خاص طور پر ہمارے برادر عزیز خلیفہ حسن مہدی اور خلیفہ حیدر مہدی صاحب کی پوتی فریال اور ہمارے ایک دوست سجاد بخاری، اور اس خانوادے کے میں دوگر کوئی مریض ہو، آپ کا کوئی مریض ہو، حاضرین و غائبین کا، یا ہماری مائیں بہنیں جو تشریف رکھتی ہیں یہاں، کسی بھی کسی کا کوئی مریض ہو، بار الہ بحق کے بیمار کربلا ان تمام کو شفائے کاملہ عاجل عطا فرما۔ بار الہ ہمیں موت نہ دے جب تک تو ہم سے راضی نہ ہو جائے، ہمیں موت نہ دے جب تک اہل بیت ہم سے راضی نہ ہو جائے۔ بار الہ ہم اس قابل نہیں ہیں، ہم بڑے گناہگار ہیں، اس قابل بنا دے کہ جب تیری آخری حجت کا ظہور ہو تب اس کے ادنا سے ادنا سپاہیوں میں ہی شامل ہو جائیں۔ بار الہ، دنیا میں جہاں کہیں بھی مومنین باطل طاقتوں سے برسر پیکار ہیں انہیں فتح و نصرت عطا فرما۔ دشمنان اسلام، دشمنان اہل بیت کو شکست فاش سے دوچار کر دے۔ بار الہ، مقامات مقدسہ کو ان ظالموں اور ناپاک دشمنوں کے قدموں سے آزاد کر دے۔ بار الہ، عراق کے مومنین جس تازہ کربلا سے دوچار ہیں، اس امتحان میں بھی انہیں کامیابی اور سرخروئی عطا فرما۔ ہمارے مراجع الزام اور علماء ربانی کا دشمنوں کے شر سے حفاظت فرما، انہیں طول عمر عطا فرما۔ جس شکل میں جو مومن اس مذہب حقہ کی خدمت کر رہا ہے، ذاکر ہوں، خطیب ہوں، نوحے خواہ ہوں، مرثیہ خواہ ہوں، ماتم دار ہوں، بار الہ جو مومن جس طرح بھی کہیں بھی خلوص عقیدت سے اس فریضے کو انجام دے رہا ہے، انہیں دشمنوں کے شر سے محفوظ فرما، ان سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھ۔ تعجیل فرما ظہور امام زمانہ، میں آپ سے درخواست کروں گا اپنے تمام مرحومین اور شہدائے ملت کے ایصال ثواب کے لیے ایک سورہ فاتحہ پڑھ کر بخشتے ہیں۔